डेयरी से संबंधित लगभग ज्यादातर उत्पाद जैसे कि मावा, अखवा, पनीर और रसगुल्ला, ये सभी इस मशीन से बना सकेंगे, और वो भी बहुत ही कम लागत में। जैसे कि सुधा, मदर डेयरी और अमूल जैसे ब्रांड्स के उत्पाद बनाने में कम लागत में अच्छी स्तर की गुणवत्ता रखी जाती है। सिर्फ 5 से 8 रुपए में 1 किलो मावा बना सकते हैं, जबकि अगर आप गैस या डीजल वाली मशीन से बनाते हैं तो यही लागत 25 से 30 रुपए तक आती है। हमारे मशीन को चलाने के लिए कोई तकनीशियन की जरूरत नहीं है। साफ करने में आसान और कढ़ाई के पास धुआं नहीं होती। कढ़ाई के निर्माण के लिए फूड ग्रेड की स्टेनलेस स्टील का उपयोग करते हैं। लगभग हमारे सभी कस्टमर संतुष्ट होते हैं क्योंकि हम ऑफर्स नहीं, क्वालिटी और सर्विस देते हैं। फोन पर सपोर्ट सुबह से रात तक उपलब्ध है। हम ईमानदारी से बेहतर जवाबदेह में भरोसा रखते हैं। काम कर लेवल जाए, आयल बन जाता। नहीं, इसका गियर वाला जो दिक्कत हमेशा सबको होता है, इसका सॉल्यूशन किया जाए। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर भी ज़रूर करें। अगर कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम पूरा प्रयास करेंगे सुधार लाने की।